अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं जबान मशीनिस्ट और इस टाइम आपकी स्क्रीन के ऊपर आपको एक ब्रश कटर नजर आ रहा है जिसको टोटल का ब्रश कटर आ जाता है। अभी 2 स्टॉक के अंदर है। किसी किस्म का भी ब्रश कटर चाहिए जबान मशीनिस्ट स्टॉक की लाहौर, मुल्तान, इस्लामाबाद तीनों ब्रांच से मिल सकता है। इसके जरिए ना सिर्फ आप पूरे साल के चारा जात को कट कर सकते हैं बल्कि इसके जरिए आप अपनी गंदुम, लूसन, जवार हर किस्म के चारा जात को कट कर सकते हैं। अगर आप गोडी करना चाहते हैं जमीन के अंदर तो आप इसके अपनी स्क्रीन के ऊपर इस टाइम वीडियो देख रहे हैं जिसके जरिए आप बहुत आसानी के साथ गोडी भी जमीन के अंदर कर सकते हैं। अगर आप इसको बाय करना चाहते हैं हमारे स्क्रीन पर दिए हुए नंबर पर राब्ता करें, जल्दी से जल्दी इसको बाय करें। नेक्स्ट वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफिज।